close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. वेलकम टू हमदान कैटल फार्म एंड पलाई सेंटर। उम्मीद है कि तमाम दोस्त अब आप खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। फ्रेंड्स, ये न्यू एंट्री है फार्म की, जैसा कि आप देख सकते हैं, और इसका जो नाम है, इसका नाम है रानी। तो व्यूअर्स, तला साहब हैं कराची से, उन्होंने मुझे कहा कि उनको जानवर चाहिए गुलाबी। मैंने उसी टाइम फ़ौरन मकबा साहब से कहा और मकबा साहब ने दी जानवर उनके लिए भेजा। अल्लाह साहब को जानवर पसंद आया तो उन्होंने सेलेक्ट कर लिया। तो इसी तरह ये जानवर फार्म पे डिलीवर हो गया। उन्होंने मुझे कहा अल्लाह साहब ने कि पलाई भी अकरम भाई आप नहीं करके देंगे। तो इसका जो नाम है जी, इसका नाम है रानी। माशाल्लाह से रानी नाम है इसका, और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो है ना वो अल्लाह साहब के नसीब में करें। फ्रेंड्स, इसी तरह जो लोग इंटरेस्टेड हो पलाई के हवाले से, वो मुझसे कांटेक्ट करें। अगर आपको गुलाबी में जानवर चाहिए तो मैं पहले भी आपसे कह चुका हूँ कि गुलाबी का एक क्वालिटी का माल होता है मकबा साहब के पास, ठीक है। तो मकबा साहब का चैनल है, यूके बेस्ड चैनल है, और चैनल का जो नाम है वो मकबा करके है। आप लोग ज्वाइन करें चैनल को, और बहुत जल्द है ना वेबसाइट लॉन्च होने वाली है। तो काफ़ी सारे जो फार्मर हैं उन्होंने ज्वाइन किया हुआ है वेबसाइट पर, उन्होंने ज्वाइन कर लिया है मकबा साहब को। और वेबसाइट का जो नाम है वो है www.makba.co.uk। तो लिमिटेड स्पेस है, तो कराची के भी काफ़ी सारे जो बड़े कैटल फार्म वाले हैं उन्होंने भी ज्वाइन कर लिया है। तो लिमिटेड स्पेस है, आप जो है ना कांटेक्ट करें ज्वाइनिंग के लिए। और बाकी किसी किस्म की भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए वेबसाइट के हवाले से, सेल परचेज़ के हवाले से, मेरे फार्म के हवाले से, तो मेरा कॉल और व्हाट्सएप नंबर मैंने स्क्रीन पर दिया हुआ है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो काइंडली वॉइस और टेक्स्ट किया करें, कॉल करना बाज़ दफ़ा हम बिज़ी होते हैं तो कॉल रिसीव करना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। मैं आपसे कहूँगा कि आप टेक्स्ट और वॉइस किया करें, मैं लाजमन आपका रिप्लाई दूँगा। बाकी 2023 की पलाई फार्म पे स्टार्ट है, जो भाई भी इंटरेस्टेड हो उनसे कांटेक्ट करें। भले आप जानवर ऑनलाइन परचेज़ करें या मुझे कहें, मैं परचेज़ कर लूँगा। इसी तरह पलाई भी हो जाएगी आपके जानवर की, और जहाँ आप कहेंगे, जिस टाइम भी कहेंगे, जानवर आपको डिलीवर कर दिया जाएगा ऑल ओवर द पाकिस्तान। चलें जी, माशाल्लाह रानी जो है ना कांटे पे चढ़ चुकी है। देखते हैं कि रानी का लाइव वेट क्या है। 103 kg है जी रानी का लाइव वेट, 103 kg माशाल्लाह जी। चलें जी, माशाल्लाह 103 kg रानी का लाइव वेट है, और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो है ना तला साहब के नसीब में करें, और जिस मकसद के लिए उन्होंने ये जानवर परचेज़ किया है उन्हें अपने इस मकसद में कामयाबी अता फरमाए, आमीन। बोलू है जी, अब्दुल मालिक साहब ने कराची से ऑनलाइन परचेज़ किया था बोलू को,
तो काफ़ी सारे दोस्त जो है मुझे कह रहे थे कि अकरम भाई फार्म की वीडियो डाल दें, फार्म की वीडियो डाल दें। असल में बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही थी, अभी भी शाम को कभी बारिश आ जाती है, कभी दोपहर में तो कभी रात में। बारिश का सिलसिला जो है अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहा, तो मैंने सोचा आज फार्म की वीडियो ही डाल दूँ। माशाल्लाह से ये देखें जी, और ये सुमैर खान साहब हैं, ये भी कराची से हैं, ऑनलाइन परचेज़ किया था उन्होंने भी ये जानवर। माशाल्लाह जी, अल्लाह पाक जो है ना सब मालिकों के नसीब में करें ये जानवर। आई थिंक इसका जो नाम है वो है बादल। और ये देखें जी माशाल्लाह से, ये आसिफ अली गौहर साहब हैं, उन्होंने भी ये जानवर ऑनलाइन परचेज़ किया था और ये 2024 का प्रोजेक्ट है। तो माशाल्लाह अल्लाह पाक आसिफ अली साहब के नसीब में करें। और ये देखें जी माशाल्लाह से जी, ब्लैक डायमंड है, इरफान साहब हैं जर्मनी से, उनका है ये। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, जानवर जितने भी हैं व्यूअर्स वंडा खा के बैठे हुए हैं। मैं भी फार्म पे आया हूँ। और ये है डायमंड जी माशाल्लाह, ये भी इरफान साहब का है। ये कल नुकेले डाली हैं, इनको ब्लैक डायमंड को भी डाली है और ये डायमंड को भी डाली है। और ये जी, ये भी आसिफ अली गौहर साहब हैं, ये भी उनका जानवर है माशाल्लाह से, ये आप चेक करें। और ये हैं जी अपना सिंध से होते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, इमारात में रहते हैं। ये जानवर हैदराबाद से आया था, फार्म पे डिलीवर हुआ है, ये उनका जानवर है। और आई थिंक ये जो मेरे भाई हैं, मुझे याद नहीं आ रहा, रिजवान साहब हैं या रमज़ान साहब हैं, ये उनका जानवर है जी। माशाल्लाह अल्लाह पाक उनके नसीब में करें। ये चेक करें जी माशाल्लाह से सुल्तान। और ये हैं जी अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जिनका नाम है जी अरबाब चौधरी साहब, कराची से हैं। उन्होंने भी ये जानवर ऑनलाइन परचेज़ किया था। माशाल्लाह जी, जानवर आराम से अंडा खा के बैठे हुए हैं। मैं थोड़ा लेट फार्म पे पहुंचा हूं, मेरा पहले था कि मैं अंडा खाते हुए बनाऊं वीडियो, लेकिन लेट पहुंचा हूं। और ये है जी माशाल्लाह से अपना ओजान, ओजान नाम है जी माशाल्लाह से। और ये मलेशिया से हैं भाई, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, कराची में रहते हैं। ये भी उन्होंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। और आई थिंक कि सलमान साहब हैं जी, इनका नाम है। चलें जी, अल्लाह पाक इनके नसीब में करें। माशाल्लाह से जी चेक करें, फुल मूड में हैं, रेस्ट के जानवर खा पी के फुल मूड में सोए हुए हैं। सुमैर खान साहब हैं कराची से, उन्होंने ये ऑनलाइन परचेज़ किया था। चलें माशाल्लाह। और ये देखें जी माशाल्लाह से प्यारन लाइट साहब हैं सिंध से, जैपटाबाद से। ये बच्चा उनका है जी माशाल्लाह से, रेस्ट कर रहे हैं। और ये चेक करें जी माशाल्लाह से अफाक साहब हैं जी, ये बच्चा उनका है। उन्होंने भी ये ऑनलाइन परचेज़ किया था, कराची से हैं माशाल्लाह। अल्लाह पाक से दुआएं कि अल्लाह पाक साहब के नसीब में करें। और ये चेक करें जी, ये बच्चा मुर्तज़ा साहब हैं, कराची से हैं। उन्होंने भी ये जानवर ऑनलाइन परचेज़ किया था माशाल्लाह जी। दानियाल साहब हैं जी, ये माशाल्लाह से उनका बछड़ा है जी। कल इसको भी नुकेल डाली है, उन्होंने भी ये ऑनलाइन परचेज़ किया था। बेसिकली हमारे फार्म पे ठहरा हुआ था बच्चा। और ये हैं जी अपना यासीन साहब, जो कि फैसलाबाद से हैं जी माशाल्लाह जी, ये उनका बच्चा है। और ये दानियाल साहब ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, बेसिकली ये मेरे ख्याल में मुल्तान से हैं। और ये जो है ना मलेशिया में रहते हैं। ये भी ऑनलाइन उन्होंने परचेज़ किया। और ये देखें जी माशाल्लाह, ये अभी तक जानवर वंडा खा रहा है। मोहसिन साहब हैं, जो कि अमेरिका में रहते हैं, और ये भी उन्होंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। और ये जो बेसिकली वो झेलम से हैं। चलें माशाल्लाह माशाल्लाह। और इसका नाम जुम्मन है जी माशाल्लाह। ये चेक करें जी माशाल्लाह से अवैस साहब हैं जी, कराची से हैं। इन्होंने भी ये जब बच्चा अपने लिए ऑनलाइन परचेज़ किया था माशाल्लाह जी। अल्लाह पाक अवैस साहब के नसीब में करें। ये चेक करें जी माशाल्लाह, ईरा नाम है जी इसका, सुमैर खान साहब का है। ये ऑनलाइन परचेज़ किया था, कराची से हैं। और ये जी माशाल्लाह से लवली है जी इसका नाम। और ये यासीन साहब हैं फैसलाबाद से, ये उनका है। और ये चेक करें माशाल्लाह से जी, आसिफ अली गौहर साहब का है।
और ये देखिए जी, ये थोड़ा अंदर करके बांधे हुए, यहाँ पे अंधेरा है। और ये है इक़्तिदार अली साहब कराची से, उन्होंने भी ऑनलाइन परचेज़ किया था। ये उनका है। ये वाला बच्चा जो है जी, ये है अपना शहर साहब हैं, लाहौर से उनका है। और ये वाला भी शहर साहब का है, और ये वाला भी शहर साहब का, तीनों बच्चे। और ये है जी लाडला जी, माशाल्लाह से हसनैन साहब हैं, और जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। आई थिंक ये साउथ अफ्रीका में है ये, और जो है कराची से इनका ताल्लुक़ है। और ये माशाल्लाह से जी बच्चा सो रहा है। ये जी भी आसिफ अली गौहर साहब हैं, ये भी उनका है। अल्लाह पाक उनके नसीब में करें, फुल रेस्ट के मूड में है। और ये बच्चा जो ठहरा हुआ है जी, ये भी अपना अरबाब चौधरी साहब का है जी। चलें माशाल्लाह। ये बच्चा जी लेविश बैठा हुआ है, फुल मूड में, सुकून के मूड में बैठा हुआ है। और ये समीर साहब हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, मलेशिया में हैं ये। और बेसिकली जो है ना, ये कराची से इनका ताल्लुक़ है, ये उनका है माशाल्लाह जी। और फुल रेस्ट के मूड में है। चलें, इसको तंग नहीं करते, जानवर को बैठा रहने दें। और ये भी हसनैन साहब हैं, और इसका जो नाम है जी वो है चुलबुल, माशाल्लाह से फुल रेस्ट के मूड में है चुलबुल। और ये है जी फैसल हसन साहब जी, माशाल्लाह से जी, ये भी कराची से इनका ताल्लुक़ है। ये जानवर उनका है, बैठा हुआ है। जो भी जानवर हैं व्यूवर्स इस टाइम अंडा खा के फुल मूड में बैठे हुए हैं। और कुछ ये जानवर अंदर हैं, इसी तरह ये जानवर कुछ बाहर खड़े हुए हैं, ये आपके सामने हैं। और बारिशों का सिलसिला, जैसा कि मैंने ऑलरेडी कहा, नहीं थम रहा। खैर, सफाई सुथराई करके थोड़ा सा वहाँ पे जगह खुश करके हमने जानवरों को बिठा दिया है। और बाकी फार्म का माहौल जो है ना वो आपके सामने है, ये आप देख सकते हैं। बाकी कंस्ट्रक्शन हो रही है फार्म की, इस तरफ दीवार की इस तरफ हम कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं। तो इंशाल्लाह काफ़ी सारी पेमेंट्स आई हुई हैं मेरे पास। हमारे जो हैं कुछ चाहने वाले जो व्यूवर्स हैं, उनके जानवर अभी परचेज़ करने हैं, तो वो साइट पे उनको डिलीवर कर देंगे।